न्यूज़ जनमत जागरण में आप सभी का स्वागत है। अभी हम बात कर रहे हैं कि जो बिहार एसएससी टाइपिंग टेस्ट ले रहा था, तो उसमें बच्चों के अंदर बहुत ज़्यादा घबराहट हो रहा था कि किस प्रकार टाइपिंग लेगा। और टाइपिंग लेने का बच्चे वो जे आर टाइपिंग पर प्रैक्टिस कर रहे थे, सोनमा पर प्रैक्टिस कर रहे थे। तो उसमें था कि हाईलाइट होता था और बाद में तो अभी 3-4 दिन पहले 5-6 दिन पहले मालूम चला कि नहीं, हाईलाइट नहीं होगा। तो हम अभी जो बच्चे बिहार एसएससी टाइपिंग टेस्ट देकर आ रहे हैं, हम उनसे बात कर रहे हैं कि वहाँ आके किस प्रकार टाइपिंग टेस्ट लिया गया है। अपना नाम बताइएगा। मेरा नाम हुआ टोना कुमार। हाँ, तो ये बताइए कि वहाँ जो हाईलाइट हो रहा था कि नहीं हो रहा था, बैक स्पेस काम कर रहा था कि नहीं, ये क्या क्या मतलब था उसमें, किस प्रकार हुआ है? वहाँ तो टाइपिंग हम लोग गए थे तो वहाँ हाईलाइट हो रहा था और हाईलाइट के साथ में जो कुछ गलती हो रहा था तो वो हाईलाइट हो जा रहा था रेड कलर से, और फिर उसको सुधारना चाहते थे तो फिर बैक स्पेस दबाकर उसको सुधारने के बाद फिर हो जाता था सही। उसके बाद बाकी सब चलता था बराबर, नॉर्मल टाइपिंग था, कुछ विशेष हार्ड था नहीं। अच्छा, ये जो कह रहे हैं कि हाईलाइट हो रहा था, तो क्या हाईलाइट हो रहा था? हाईलाइट हो रहा था, जिससे शो कर रहा था सब। अगर गलत आप दबा दिए कि गलत, तो रेड हो जा रहा था। उसमें बैक स्पेस यूज करके उसको आप करेक्ट कर सकते हैं और फिर अपना आगे बढ़ सकते हैं। अच्छा, ये बताइए कि उसमें ये भी था कि बगल में स्पीड वगैरह कुछ भी नहीं बताएगा कि आपको स्क्रॉल करना होगा, तो क्या ये सब समस्या था कि नहीं, कि स्क्रॉल करने ये सब किस तरीके से, ये बताइए। ऑटो स्क्रॉल हो रहा था, ऑटो स्क्रॉल हो रहा था। उसके बाद फिर क्या कहते हैं, ऐसे जो है हाईलाइट भी हो रहा था, जो गलत हो रहा था वो रेड हो रहा था और जो सही हो रहा था वो ग्रीन हो रहा था। एक्सपेक्टेशन से काफ़ी आसान था। ऑटो हाईलाइट भी हो रहा था, जो गलत था रेड हो जा रहा था। और तो और 2-4 लाइन ऊपर भी अगर आपका रेड दिखाई दिया, स्पीड अगर आपका अधिक है तो ऊपर माउस से जाकर वहाँ पर क्लिक कीजिए, उसको फटाक कर दी। बहुत आसान था। यानी कि आप देख सकते हैं कि कितना आसान तरीका से एग्ज़ाम लिया गया है और आप लोगों को भी कोई चिंतित होने की बात नहीं है। अच्छा, ये बताइएगा वर्ड किस प्रकार का था? बहुत बोला जा रहा था कि हार्ड वर्ड आएगा, तो वर्ड कैसा था? देखिए, हमारे हिसाब से वर्ड काफ़ी आसान था। न्यूमेरिक एक भी नहीं था, यहाँ तक कि कोमा का भी यूज नहीं था, एक भी, बस फुल स्टॉप था। और वर्ड भी ज़्यादा बड़ा नहीं था, डिफॉरेस्टेशन को लेकर थोड़ा सा नॉर्मल था। चलिए, अच्छा ये बताइएगा कि उसमें आपको वर्ड और स्ट्रोक ये सब बता रहा था कि नहीं, एरर ये सब बता रहा था कि नहीं? देखिए, एरर रेड कलर दिखा रहा था बस। लास्ट में जब सबमिट टेस्ट करने के बाद इसमें टोटल की स्टॉक दिखाया कि आपका टोटल की स्टॉक कितना है, जैसे हमारा 2025 की स्टॉक दिखाया। बस यही चीज़ वहाँ पर शो किया। यानी कि आप देख सकते हैं कि इतना इजी टाइपिंग टेस्ट लिया जा रहा है कि इन्होंने मात्र 10 मिनट में 20-100 कुछ स्ट्रोक मारा। यानी कि आप लोग को चिंतित होने की कोई ज़रूरत नहीं है और आप भी एकदम फ्री माइंड से होकर जाइए और टेस्ट दीजिए और देखिए क्या बोलते हैं। एक थोड़ा सा प्रॉब्लम हमको लगा कि ये जो कीपैड जो था उसमें थोड़ा हार्ड था, खासकर लगभग हर एक कीपैड में 1-2 बटन ऐसे थे, जैसे हमारे में पी ऐसा था, उसको दबाने के लिए थोड़ा ज़्यादा हमको जोर लगाना पड़ा, वो थोड़ा परेशान। अच्छा, आप बताइएगा, आप भी टाइपिंग टेस्ट बेकार है? नहीं, हमारे में ऐसा नहीं था। मेरा कीबोर्ड सही चला, और सही से टाइप किया है। होगा किसी में त्रुटि हो सकती है। यानी कि किसी में सही था और किसी में नहीं था। और हम आपको बता दें कि पहले 2 मिनट मॉक टेस्ट भी दिया गया है कि उसमें अपने की और कीबोर्ड जांच कर सकते थे। अगर कोई आपको प्रॉब्लम होता है तो आप 2 मिनट में अपने मतलब जो इन्विजिलेटर है उनसे अपना कीबोर्ड चेंज करा सकते थे। तो और हम बात कर रहे हैं कुछ स्टूडेंट हैं उनसे। कहाँ से आए हुए हैं टाइपिंग टेस्ट? मोतिहारी से हैं। तो बताइए कि किस प्रकार इजी था कि मीडियम था कि हार्ड था? मीडियम था। वर्ड कैसा था? नॉर्मल। वर्ड भी नॉर्मल था। अच्छा, ये बताइए कि जो बच्चे सब, आप किस चीज़ पर प्रैक्टिस किए थे अपने टाइपिंग टेस्ट? नहीं, मतलब कौन से सॉफ्टवेयर पर? अच्छा, टाइपराइटर पर आप किए हुए थे। अच्छा, आप नहीं मतलब JR पर की सुन? अच्छा, JR पर। क्या उसी प्रकार था कि अलग था? उसी प्रकार ही था। उसी प्रकार था। अच्छा, आप बताइए, आप भी कुछ करना चाह रहे हैं?
टाइपिंग मास्टर जो एप्लीकेशन होता है हाँ, हाँ। उसी पर आधारित था। टाइपिंग मास्टर जिस तरह काम करता है उसी तरह यहाँ का। अच्छा, जितना आप सोचे थे कि हार्ड पूछेगा उससे आसान था कि भारी था? उससे बहुत आसान था। जैसे हम लोग पहले करते थे कि भ्रमण किया जाता है कि ऐसे पूछेगा उससे पूछेगा, बहुत सारे सीरीज बनाएगा, डिजिट का यूज आएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। डिजिट तो एक भी था ही नहीं, और दूसरा बात है कि सेमी कॉमन कुछ नहीं था, तो बहुत सिंपल था। पहले के वजह बहुत भ्रमण कर रहा था, उससे बहुत सिंपल था। हाँ, कुछ भारी नहीं था। अच्छा, और यहाँ आपको मैं भी बता दें कि इसमें किसी प्रकार के स्पेशल की या डिजिट का प्रयोग नहीं किया गया था, तो आप लोग निश्चिंत रहिएगा। अच्छा, ये बताइए कि जो अभी जिनका टाइपिंग टेस्ट बाकी है उनको आप क्या कहना चाहिए? उनको कहना यही चाहेंगे कि आप लोग एकदम फ्री माइंड से कीजिए, एकदम नॉर्मल टाइपिंग कीजिए, कोई हार्ड करने की कोई जरूरत नहीं। यही करना चाहूँगा, नॉर्मल हो के आइए, ज़्यादा। अच्छा, ये भी कुछ कहना चाहिए? शुरू में आप क्या कीजिए कि एक दो लाइन जो है स्पीड कम में चलिए, और जैसे जैसे समय बीतता जाएगा अपना स्पीड जो है बढ़ाते चलिएगा, लेकिन शुरुआत जो है स्लो मोशन में करिए। अच्छा, आप भी टाइपिंग टेस्ट दिखा रहे हैं? अच्छा, कहाँ से आप आए हुए टाइपिंग टेस्ट देने? अच्छा, मुजफ्फरपुर जिला से आए हुए हैं भैया। तो आप बताइएगा किस प्रकार, क्या इजी था कि हार्ड था कि मीडियम था? नहीं ना हार्ड था ना रेडियो में था, लेकिन कीबोर्ड था जाम था और जल्दी नहीं काम कर रहा था, फिर नहीं था। अच्छा, कुछ लोग कह रहे हैं कि 2 मिनट समय दिया गया था, तो क्या उसमें आप इन्विजिलेटर से बोले नहीं कीबोर्ड चेंज करने के ये कहा गया है, लेकिन वो भी बेचारा क्या करेगा, उसके पास नहीं लेवल नहीं था, इसलिए बोला इसी पर काम कर। अच्छा, इसी का काम। अच्छा, वर्ड कैसा था? वर्ड एकदम नॉर्मल था। वर्ड नॉर्मल था। तो आप देख सकते हैं कि कोई भी उसमें वर्ड भारी नहीं था, बहुत इजी था। और आप लोग बिना जिस पर प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो हाईलाइट हो रहा है और जो बैक स्पेस जो आपको गलत हो गया वो रेड हो जाएगा, और जो सही रहेगा वो ग्रीन होगा। अगर आप 1-2 वर्ड आगे भी चले जाते हैं तो आप फिर वहाँ माउस से आकर क्लिक करके उसको आप सही कर सकते हैं। तो हम यही करना चाहेंगे कि आप मन से प्रैक्टिस कीजिए, और बहुत इजी एग्ज़ाम हो रहा है और बहुत अच्छा आप करके आइएगा। जो यूट्यूब वगैरह कोई भी सोशल मीडिया पर अफवाह जो फैलाया जा रहा है कि जो लाइन में आएगा हाईलाइट नहीं होगा, इस तरीका का कोई बात नहीं है।